नमस्कार प्रणाम दोस्तों। बेनाड्रिल का फार्मूला है सर्दी खांसी गले में खराश की बहुत ही अच्छी और असरकारक दवा। दोस्तों 150 ml की शीशी होती है और इस दवा में डाई फेनिलहाइड्रामाइन हाइड्रोक्लोराइड, एमोनियम क्लोराइड, सोडियम सिट्रेट और इथेनॉल सिरप मिला होता है। खांसी की बहुत ही अच्छी और असरकारक दवा है दोस्तों। 150 ml में सिरप में ये आता है और लगभग 155 या 150 रुपए के आसपास इसकी MRP होगी। खांसी की सबसे अच्छी और असरकारक कफ फार्मूला बेनाड्रिल कफ सिरप।